मार देगा अभी। अरे सुनिए पहले नहीं चाहिए तुम्हारा वीडियो शूट है बस। सॉरी भैया सॉरी मार खाएगा अभी मालूम है। सॉरी सॉरी ये क्या है? चल भूटान गेट किधर जाता है? भूटान गेट समझ रहे हो? हाँ समझ रहे हो ना? वहाँ पे जाना। हाँ भूटान गिर जाएगा बोल के वो ठीक है थैंक यू आंटी। ये फंस गया। नाक कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं। लगाकर हईशा, जोर लगाकर हईशा, जोर लगाकर हईशा। क्या हो गया? आपको लगा दिया मालूम है। सॉरी सॉरी आंटी तो क्या लगाया है? ये मतलब जुकाम लगा तो मुझे हाथ में हाथ में जाने क्या जरूरी है? मतलब मैं सोच भी नहीं सका था हाथ में आ गया मेरा। सॉरी सॉरी अरे आंटी इधर सुनो ना। मार देगा अभी। अरे इधर सुनिए आंटी वो ना एलोवेरा होता है ना इधर से वो नाक का नहीं है हम लोग फनी वीडियो बनाते हैं। अरे सुनिए पहले नहीं चाहिए तुम्हारा वीडियो शूट है बस। वीडियो बना रहा था वो तुमको तो मार दो कोई ना। वो एलोवेरा होता है ना एलोवेरा उसी का जेल है। एलोवेरा लगाने से क्यों हाथ में लगा देता है? तो मतलब हम लोग फनी वीडियो बनाते थे। सॉरी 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 मार खाएगा अभी मालूम है। ऐसा करने से तो मारने से भी कुछ नहीं कर सकता हूँ। ऐसा मत करो कभी भी। ठीक है सॉरी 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 सॉरी। ये गंदा नहीं है तो ये गंदा नहीं है तो क्यों ऐसा बोलेगा? सॉरी बोल रहे वो हम लोग वीडियो बनाते हैं। कहाँ पे जाना है? सॉरी सॉरी हम लोग फनी वीडियो बनाते हैं तो बनाते तुम लोग बनाते हैं हम लोग क्यों बुद्धू बनाती है? सॉरी सॉरी हम लोग का काम ही है बुद्धू बनाना। मार खाएगा ऐसे बोलने से। सॉरी सॉरी रुमाल दो रुमाल है नहीं हमको। पैसा दीजिए उसको। वो एलोवेरा है कि क्या है हमको क्या मालूम? अरे एलोवेरा है ये ऐसा ये होता है ये कलर देखिए ना एलोवेरा हम रखा है। इसमें पहुंच लीजिए इसमें पहुंच लीजिए। उसको क्यों पकड़ेगा आप? इसमें पहुंच लीजिए ये गंदा नहीं है तो। अरे थोड़े ना गंदा ही है आप तो। देख तो आपको दिखा दे रहा हूँ क्या है ये एलोवेरा होता है ना घर में आदमी लोग रखता है वही। आंटी तो पूरा फड़क के चप्पल खोल मार देगा। मार देगा तो अब क्या सोच रहा है? फायर फायर नहीं आंटी वो फ्लेवर नहीं फायर है आंटी फायर। उसने आए तो थैंक यू बोल के हाथ मिला देता है ना। सॉरी आंटी। हेलो पुनू ये व्यू पॉइंट कहाँ पे है? व्यू पॉइंट ऊपर में है। बंद करो हाथ जोड़ के मैं। सॉरी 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 क्या लग गया? गंदा नाक का निकल गया। सॉरी ये सॉरी सॉरी ये सॉरी सॉरी बोलो आए हाय छी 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 छी। वीडियो बना रहे बोलो प्रैंक ये एलोवेरा है ठीक। सॉरी हाय कर दो। क्यों रे प्रैंक करो। हेलो भैया हासी मारा जाने वाला बस पता है कौन सा है? हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। रुमाल नहीं है आपके पास? कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं। ठीक है ना? हाँ अरे अंकल
अरे हाथ तो मिलाओ, ऐसा करता है, बहुत दिन बाद मिले अंकल। हाँ ऐसा तो मत करो अंकल, हाथ तो मिला लो। अरे अंकल मिलाते नहीं। अरे ये कुछ नहीं है अंकल, अंकल हाथ तो मिला लो ना वायरल हो जाती है अंकल। अंकल मिलेगी ना, लगा देगा, वायरल कर देगा अंकल आपको। तो कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो कैसा लगा मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना। और वीडियो का कौन सा पार्ट आप लोगों को अच्छा लगा है कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर देना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे। तो अभी के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।